जय हिंद। आप लोग देख रहे हैं जम्मू ट्रिब्यून, मैं हूं आपके साथ नरेंद्र सिंह ठाकुर। तस्वीरें इस समय की जम्मू के तवी ब्रिज से महाराजा हरि सिंह जी की प्रतिमा के बिल्कुल पास से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर युवा राजपूत सभा द्वारा जो है वो आज रमालो राम जी को जो है वो यहाँ पर सम्मानित किया जाएगा। आपको बताते चलें कि जिस तरह से रमालो राम जी को जो है वो पद्मश्री अवार्ड से जो है वहाँ पर नवाजा गया था और उसके बाद हर किसी में खुशी की लहर है, लेकिन हर कोई जो है वो रमालो राम जी को सम्मानित करता हुआ। लेकिन आज जम्मू के तवी पुल से महाराजा हरि सिंह जी की प्रतिमा के पास से तस्वीरें हैं, यहाँ पर हर कोई जो है वो रमालो राम जी को जो है वो मुबारकबाद यहाँ पर देता हुआ। रमालो राम जी की बात करें तो ये कहें कि बहुत ही मशहूर और पुराने डोगरी के कलाकार हैं और ऐसे में जब से इन्हें जो है वो पद्मश्री का अवार्ड मिला है तो उसके बाद हर किसी में जो है वो खुशी की लहर। जम्मू कश्मीर की शान और डोगरों की पहचान रमालो राम जी, इस समय आप देख सकते हैं लाइव तवी पुल पर यहाँ पर पहुंच चुके हैं। तो देख सकते हैं कि अभी यहाँ पर जो है महाराजा हरि सिंह जी की यहाँ पर आज रमालो राम जिन्होंने पद्मश्री अवार्ड से उनको नवाजा गया था, आज यहाँ पर महाराजा हरि सिंह जी के पास आज उनको बुलाया गया है और यहाँ पर लगातार आप देख सकते हैं कि युवा राजपूत सभा द्वारा जो है वो रमालो राम जी को यहाँ पर सम्मानित किया जाएगा। रमालो राम जी की बात करें तो एक ये कहें कि कई सारे डोगरी जो गाने हैं या फिर डोगरी जो वाक्य हैं वो जो है वो हरि सिंह जी अमर रहे। जय जम्मू कश्मीर। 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 हरि सिंह जी। महाराजा हरि सिंह जी। युवा राजपूत सभा के प्रधान की बात करें तो वो भी इस समय यहाँ पर मौके पर हैं और हर किसी में जो है वो इस समय यहाँ पर खुशी की लहर है, क्योंकि जब से रमालो राम जी को पद्मश्री का अवार्ड मिला है तो उसके बाद पूरे जम्मू कश्मीर के डोगरों में खुशी है। और इस बीच तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरह से हर कोई यहाँ पर जो है वो यहाँ पर उन्हें सम्मानित करता हुआ। भैया, सामने आओ। थोड़ा खुले खुले हो भाई। यहाँ पे सम्मानित किया जा रहा है। प्रधान हैं। पद्मश्री। तमाम तस्वीरें देखिए। इधर, इधर, इधर। यार, कर क्या रहे हो यार आप लोग? पीछे करो यार, पीछे हो जाओ, पीछे यार। लगातार तस्वीरें आप तक साझा करते हुए। रमालो राम जी इस समय हमारे साथ हैं, इनसे बात करेंगे। रमालो सर, क्या कहना चाहेंगे आज के मौके पर? समस्त डुग्गर वासियें गी बड्डियां बड्डियां मुबारखां। धन्न मां बोली डोगरी, जिसदे बेह्ड़े च रौनकां लग्गी दियां, ते अज्ज महाराजा हरि सिंह जी दे चरणें च एह् रौनक लग्गी दी, एह् शोभा ते एह् सत्कार जेह्ड़ा समस्त डुग्गर वासियें दा सत्कार ऐ। युवा राजपूत सभा जिनें एह् कड़कदी धुप्प च इन्ना समें कड्ढियै ते मां बोली डोगरी दी लोक कला गी सम्मान देने आस्तै सारे कट्ठे होए न, इंदा बी मता मता धन्यवाद, की जे इक इक परिवार दा एह् सैह्योग ऐ, इक इक परिवार दा एह् साथ ऐ ते इक इक परिवार दा गै मान सम्मान ऐ। धन्न मां बोली डोगरी, जिस दी बदौलत एह् अज्ज इस चौक उप्पर रौनकां लग्गी दियां। महाराजा हरि सिंह जी दे चरणें च एह् बेल्ला बड़भागा। समस्त डुग्गर वासियें गी अज्ज दे ध्याड़े दियां मेरे पासेआ मतियां मतियां मुबारखां ते मता मता धन्नवाद साढ़ी युवा राजपूत सभा दा, जिनें एह् आयोजन कीता, इस बेल्ले दी कदर करियै ते मां डोगरी दी लोक कला गी सम्मान कीता। माता रानी इ'नेंगी चढ़दी कला च रक्खै, हर बेड़ा तरक्की करै, तां जे साढ़ा देश जेह्ड़ा फलदा फुलदा रवै, की जे साढ़ी सरकार ने कोई कसर नहीं छोड़ी। साढ़ी इस डुग्गर दी लोक कला गी इन्ना सम्मान देने आस्तै तो अस अपनी सरकार दा बी धन्नवाद करदे आं कि जिनें कोई कसर नहीं छोड़ी। अगर कसर कुतै रौह्ग ते साढ़े पासेआ रौह्नी ऐ। ते तुसें मीडिया कर्मियें बी मां बोली गी पालने आस्तै, अग्गें बधाने आस्तै कोई कसर नहीं छोड़ी ऐ। तुंदा बी मता मता धन्नवाद ऐ। और मुड़ियै साढ़े देसे दा मान ते गमान, सच्चै उच्ची शान महाराजा हरि सिंह जी। साढ़े देसे दा मान ते गुमान, सच्चै उच्ची शान महाराजा हरि सिंह जी। जय डुग्गर, जय मां बोली डोगरी, जय डुग्गर, जय मां बोली डोगरी। विक्रम जी, विक्रम जी क्या कहेंगे? विक्रम जी क्या कहेंगे? साढ़े जम्मू कश्मीर दी आन बान शान महाराजा हरि सिंह हुंदे नांऽ पर जेह्ड़ा चार चन्न लाए न साढ़े रुमाला राम होरें, रुमालू राम होरें, जेह्ड़े पद्म श्री पुरस्कार कन्नै सम्मानित कीते गे न। मैं बड़ी बड़ी बधाई दिन्ना अपने डुग्गर समाज दी तरफा ते अपनी युवा राजपूत सभा दी तरफा। मैं भगवान अग्गें प्रार्थना करङ कि अग्गें बी इ'नेंगी इ'यां गै कामयाबी मिलै और इ'नेंगी जेह्ड़ा डुग्गर समाज दा आशीर्वाद म्हेशा इ'यां गै मिलदा र'वै। अस इ'यै युवा राजपूत सभा दी टीम ने अज्ज जेह्ड़ा कार्य करने होन्ने आं, महाराजा हरि सिंह दे चरणें च बैठियै करने होन्ने आं, ते असें बी इ'यै सोचेआ कि अज्ज जेह्ड़ी नमीं कोई यादगार बनाइए ते महाराजा हरि सिंह दी चरणें बिच बनाइए। ते अज्ज असें जेह्ड़ा रमालू राम होरें गी जेह्ड़ा सम्मानित कीता ऐ महाराजा हरि सिंह दे स्टैचू दे थल्ले, क्योंकि अज्ज अस अगर एह् अवार्ड लैने दे काबिल बने आं ते एह् बी उं'दी गै देन ऐ, क्योंकि असेंगी भारत कन्नै जोड़ने आह्ले जेह्ड़े साढ़े महाराजा हरि सिंह होर हे। ते मैं बड़ी बड़ी बधाई दिन्ना इ'नेंगी, इं'दे परिवार गी, क्योंकि सरस भारती हुंदा नांऽ अगर डोगरी बिच ऐ, अज्ज प्रधानमंत्री होर बी जानदे न सरस भारती होरें गी, उं'दे नांऽ कोला जानदे न। ते मैं इ'नेंगी बी बड़ी बड़ी बधाई दिन्ना। मैं सारे डुग्गर समाज गी बड़ी बड़ी बधाई दिन्ना। ऐसे काबिल लोकें वास्तै म्हेशा इं'दी दुआ जेह्ड़ी ऐ, इ'नेंगी दिंदे रौह्ना चाहिदा। तस्वीरें इस समय की जम्मू के तवी पुल के पास महाराजा हरि सिंह जी की प्रतिमा के बिल्कुल पास से दिखाने की कोशिश करी। यहाँ पर आज पद्मश्री अवार्ड से नवाजे गए रुमालू राम जी को यहाँ पर जो है वो सम्मानित किया गया है युवा राजपूत सभा द्वारा। तो आप सब लोग भी मुबारकबाद जो है वो ज़रूर दीजिएगा कि जिस तरह से रुमालू राम जी की बात करें तो ये एक डोगरों की शान है और ये कहें कि डोगरी गाने जो है वो हर कोई इनके गाने सुनना पसंद करता है। तो आप सब लोग भी ज़रूर जो है वो इन्हें मुबारकबाद दीजिएगा। देखते रहें जम्मू ट्रिब्यून, कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ नरेंद्र सिंह ठाकुर, जम्मू।